नॉइस ऑफ द कम्युनिकेशन, नॉइस ऑफ द कम्युनिकेशन बैरियर, जब किसी भी कम्युनिकेशन करते समय हमारी एटमॉस्फियर या मार्केट में होने वाले शोर से या वर्क से एक सेंडर रिसीवर को बाधा उत्पन्न होती है। फिजिकल बैरियर, accommodation and inflation or environment which the communication take place of the team down out of the voice state, हमारी आवाज धीमी हो जाती है। फॉर एग्जाम्पल फोटोकॉप मशीनिंग, द पुअर टेलीफोनिंग एंड इनकरेक्ट टाइपिंग मशीन, फॉल्ट टीवी ऑफ द साउंड, अत्यधिक आवाज होने से भी हम कम्युनिकेट नहीं कर सकते। थैंक यू।